अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको दिखाते हैं प्रवा बुध मंडी, जो कि बुध के दिन तहसील प्रवा में लगती है। सबसे अच्छी और सस्ती मंडी है। तो दोस्तों, इस बैल को देखो, ये दाजली नस्ल का बैल है। माशाल्लाह बहुत ही अच्छा बैल है। बड़ी कद बाडी और हाइट वाला और बहुत ही वज़नी बैल है माशाल्लाह। तो इस बैल की डिमांड जो है 6.5 लाख रुपया कर रहे थे। ये दांतों में अभी चौगा है। अगर कोई शख्स इसको लेकर रख ले कुर्बानी तक, तो ये बहुत बड़ा यानी कि अभी इससे भी बड़ा वज़न करेगा और इससे भी ज़्यादा कद करेगा। माशाल्लाह बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो आप दोस्तों ने देखना है और बताना है कि ये कितने का मिल जाए तो ठीक रहेगा। ख़ास कर ये बैलगाड़ी के लिए बहुत ही मौजूद है। जैसा कि आप हज़रात को पता है कि गन्ने की कटाई का सीज़न शुरू होने वाला है, तो इस तरह के बैलों पर ख़ास कर गन्ने को निकाला जाता है और बहुत ही अच्छी चीज़ है माशाल्लाह। तो आप दोस्तों ने कमेंट में बताना है कि कितने का ये मिल जाए तो ठीक रहेगा। ये प्रवा बुध मंडी पर आया हुआ था और बहुत ही अच्छा बैल है। और जो दोस्त नए आए हैं हमारे चैनल पर, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें और अच्छा सा कमेंट कर दें। शुक्रिया। तो इसी तरह दोस्तों और भी बहुत अच्छे अच्छे बैल आए हुए थे। उसी बैल के साथ का ये एक बैल है और ये माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बैल है, डब्बे कलर का। वो दाजली नस्ल का बैल था और ये जो है सेवाल मिक्स है और दूसरा जो है ना देसी नस्ल का बैल है। माशाल्लाह बहुत ही अच्छा बैल है। तो इस बैल की डिमांड जो है 3,20,000 रुपया कर रहे थे। ये बैल भी काफ़ी वज़न वाला बैल है, अच्छा बैल है, खूबसूरत बैल है। ये दूसरी नस्ल का बैल है, वो दाजली नस्ल का बैल था, उसकी थोड़ी कद बड़ी थी। ये जो बैल आपको नज़र आ रहा है, ये बैल गाड़ी के लिए बहुत ही मौजूद और अच्छे होते हैं, क्योंकि ये चलने में इनकी रफ़्तार जो है ज़्यादा होती है। तो इस बैल का जो है ना 3,20,000 रुपया डिमांड कर रहे थे। ये आज प्रवा मंडी में लेकर आए थे दोस्त। और अगर कोई शख्स लेना चाहे तो ये प्रवा शहर में खड़ा है। आप रब्ता कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा। इसकी फ़िलहाल डिमांड वो 3,20,000 रुपया कर रहे थे और मुनासिब रियायत भी कर लेंगे। इसी तरह दोस्तों, ये भाई जो है कमरपोल मंडी से ये बछड़े लेकर आया है। बहुत ही खूबसूरत बछड़ा है माशाल्लाह। ये दांतों में अभी खीरा है और इसकी डिमांड 2,60,000 रुपया कर रहा है। माशाल्लाह बहुत ही अच्छा रंग और बड़ी कद वाला और हाइट वाला बैल है, बहुत ही अच्छा बैल है। तो आप दोस्तों ने ये बताना है कि कितने का ये मिल जाए तो ये ठीक रहेगा। माशाल्लाह बहुत ही अच्छा बैल है। तो आप दोस्तों ने कमेंट में बताना है कि अगर कोई कुर्बानी 2026 के लिए रख ले तो ये 2 दांत हो जाएगा या नहीं होगा। ये है अभी बहुत ही छोटा, उम्र इसकी बहुत ज़्यादा नहीं है, कम है, यानी कि लगता नहीं है कि 2026 कुर्बानी पर 2 दांत हो जाए। बाहर कैफ बहुत सारे शौकीन लोग इस तरह के बछड़े जो है ना लेकर रखते हैं। ज़रूरी नहीं है कि ये 2 दांत हो जाए तो प्रॉफिट देगा। ये अगर खीरा भी होगा तो फिर भी ये अच्छा प्रॉफिट देगा। इसी तरह दोस्तों, ये एक चीनी जो है ना गाय आई हुई थी, चीने कलर की गाय है, डब्बी, बहुत ही अच्छी गाय है माशाल्लाह। और इसका जो है ना नीचे बछड़ा है। और इस तरह की जो गाय होती हैं वो दूध ज़्यादा नहीं देती, लेकिन बछड़ों के हिसाब से बहुत ही अच्छी होती हैं। यानी कि जो दूसरी वो जर्सी नस्ल की गाय होती हैं या जो दूसरी होती हैं, वो उनके बछड़े इतने काम के नहीं होते, खूबसूरत नहीं होते, दूध उनका ज़्यादा होता है। तो इस तरह की गाय ये चोलिस्तानी नस्ल में आती है, चोलिस्तानी और देसी क्रॉस है। तो इसी तरह दोस्तों, इस बछड़े को देखो, ये सेवाल का बछड़ा है माशाल्लाह, बहुत ही अच्छा बछड़ा है। इसकी डिमांड जो सुर्ख नज़र आ रहा है 2,20,000 रुपया कर रहे हैं। इसके साथ जो दूसरा सब्ज़ कलर का बछड़ा खड़ा है
اس کی ڈیمانڈ 1,80,000 روپیہ کر رہے ہیں۔ یہ دونوں ابھی کھیرے ہیں، اور آپ حضرات نے بتانا ہے کہ یہ بچڑے جو ہے قربانی 2026 پر 2 دانت ہو جائیں گے یا نہیں ہوں گے۔ تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بچڑا ہے دوستو، بہت ہی خوبصورت بچڑے ہیں ماشاءاللہ۔ اور ابھی تو جو ہے نا ان کی ڈیمانڈ جو ہے نا بہت زیادہ کر رہے ہیں، دیکھنے والے دوست بہت زیادہ تھے، یعنی کہ کوئی خریدنے والا نظر نہیں آ رہا تھا۔ اسی طرح دوستو اس کے ساتھ جو ہے نا ہمارے اپنے علاقے کے جو بچڑے ہیں وہ بھی منڈی کے اندر موجود تھے، اور ان کا ریٹ بھی جو ہے نا جو خوبصورت تھے ان کا ریٹ تو انہی کے برابر تھا، جو یعنی کہ کاٹو مال تھا اس کا ریٹ تھوڑا نارمل تھا۔ اسی طرح دوستو ان بچڑوں کو دیکھو، یہ بھی جو ہے نا داجلی کراس نسل ہیں، چولستانی اور داجلی بھرکیف اچھی نسل کے بچڑے ہیں، یعنی کہ بڑی قد باڈی اور بڑی ہیٹ کے ہوں گے۔ تو ان کی ڈیمانڈ جو ہے نا اس وقت 1,70,000 روپیہ کر رہے تھے۔ یہ جو بیپاری حضرات ہیں میرے خیال میں تو ان کی ڈیمانڈ جو ہے نا بہت زیادہ کر رہے تھے، کیونکہ جس طرح کے یہ نظر آ رہے ہیں تو مارکیٹ کے حساب سے 1,40,45,000 کے ہوں گے۔ تو بہرکیف یہ لوگ جو ہے نا اتنے دور جاتے ہیں خرچے کر کے، تو ظاہری بات ہے کچھ نہ کچھ اپنا پرافٹ تو ان کے اندر رکھیں گے۔ جیسے آج کل منڈیاں چل رہی ہیں تو ان منڈیوں کے حساب سے تو میرے خیال میں یہ 1,40,000 سے 45,000 کے ہیں۔ اسی طرح دوستو آج پروا منڈی کے اندر جو ہے کاٹو مال بھی موجود تھا، یعنی کہ ایسا مال کہ جس کو لوگ فارمنگ کے لیے رکھتے ہیں، یعنی کہ 3 ماہ یا 4 ماہ، جیسا کہ آج کل مشہور ہے 90 دن کی فارمنگ یا 100 دن کی فارمنگ، تو اس فارمنگ کے لیے اس طرح کا مال جو ہے نا بیسٹ ہوتا ہے، کیونکہ اس کے اندر نسل کو اور خوبصورتی کو نہیں دیکھا جاتا بلکہ خون کو اور وزن کو دیکھا جاتا ہے۔ تو اس طرح جو 90 دن یا 100 دن کی فارمنگ کرنا چاہے تو وہ اس طرح کا کاٹو مال خریدے۔ یہ تقریباً اکثر منڈیوں سے وزن کے حساب بھی مل جاتا ہے، اس کے علاوہ ویسے جو ہے نا ویسے بھی مل جاتا ہے۔ تو 90 دن یا 100 دن کی جو بھائی فارمنگ کرنا چاہے تو وہ اس طرح کا مال خریدے۔